नमस्कार साथियों, स्वागत है दिव्य डिवाइन पर। साथियों, रूस के राष्ट्रपति पुतिन का भारत आने में चंद ही घंटे बचे हैं। आने से पहले समझौते की घोषणा होने लगी है। इसमें मुख्यतः 3 समझौते पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। पहला समझौता होगा ब्रह्मोस एनजी। एनजी का यह मतलब है नेक्स्ट जेनरेशन। दूसरा समझौता आरडी 191M इंजन, जो कि क्रायोजेनिक इंजन है। ये 100% प्रौद्योगिकी हस्तांतरण करने के लिए रूस भारत को तैयार हो गया है। तीसरा समझौता RELOS पैक्ट, ये एक रीजनल समझौता है। इन तीनों समझौते पर हम बारी बारी से अभी विचार करते हैं। पहली न्यूज है कि ब्रह्मोस का उन्नत संस्करण। यहाँ पर एनजी का मतलब नेक्स्ट जेनरेशन, यानी नेक्स्ट जेनरेशन यानी पहले से भारत में एक ब्रह्मोस मिसाइल है, उसका उन्नत संस्करण। पहले से जो भारत के पास ब्रह्मोस मिसाइल है, साथियों आपको मालूम होगा, उसी ब्रह्मोस मिसाइल ने ऑपरेशन सिंदूर के समय पर किस प्रकार से पाकिस्तान के आतंकवादी कैंपों के फकच्चे उड़ा दिए थे। उस ब्रह्मोस मिसाइल की मैक संख्या यानी ध्वनि की गति से कितनी तेज चलती है, ये 2.8 मैक है, इसका 2.8 गुना गति से चलती है। और इसकी रेंज 290 किलोमीटर रेंज थी, इसको बढ़ाकर 400 किलोमीटर कर दिया गया था। ये जमीन, समुद्र, हवा और पनडुब्बी से लॉन्च की जा सकती है। इसी का ही उन्नत संस्करण अभी अभी कल पुतिन साहब आएंगे, उनके बीच में इस पर समझौता होने जा रहा है। इसकी घोषणा हो चुकी है। और ये उन्नत संस्करण और पहले के संस्करण में अंतर क्या होगा? इसमें अंतर ये होगा कि एक तो वजन जो पुरानी ब्रह्मोस मिसाइल का था, उसका वजन 3000 केजी था, इसका 1500 केजी वजन हो जाएगा, ये हल्की हो जाएगी। इससे हल्के विमान जैसे हम तेजस 1 और तेजस 2 विमान हमारे परीक्षण के दौर पर उससे इसको किया जा सकता है, परीक्षण किया जा सकता है या लॉन्च किया जा सकता है। सुखोई 30 MKI से परीक्षण किया जा सकता है। इसकी रेंज जो है ये 290 किलोमीटर से 500 किलोमीटर हो जाएगी। ये इसका ब्रह्मो पहले की ब्रह्मोस है, उसका एनजी उन्नत संस्करण है। लेकिन एक दूसरी ब्रह्मोस मिसाइल की बात हो रही है जो हाइपरसोनिक वर्जन होगा और इसको ब्रह्मोस सेकंड मिसाइल बोली जाएगी। ये रूस की जिरकॉन मिसाइल है। इसकी इसकी मैक संख्या 8 गुना होगी, यानी ध्वनि की गति से 8 गुना गति से जाएगी, बहुत तेज जाएगी। इसमें स्केम जेट इंजन का प्रयोग किया जाएगा। इस जिरकॉन मिसाइल का प्रयोग रूस ने अभी हाल ही में ब्रह्मो यूक्रेन के युद्ध में किया है, जो यूक्रेन के युद्ध में तबाही मचा रही है। बस उसी जिरकॉन का ही एक संस्करण ब्रह्मोस होगा और इसको कोई इंटरसेप्टर मिसाइल भी नहीं भेज पाएगी। इसका इसका निर्माण भारत में ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा किया जाएगा। दूसरा समझौता होने जा रहा है, वो बहुत महत्वपूर्ण समझौता है। ये इसरो के लिए बहुत ही सरप्राइज की बात होगी। इसके अंतर्गत RD 191 क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन की पूर्ण प्रौद्योगिकी यानी तकनीकी भारत को हस्तांतरित करने के लिए रूस जा रहा है। ये RD 191M एक हाई थ्रस्ट इंजन है। ये LBM-3 रॉकेट में प्रयोग किया जाता है। LBM-3 रॉकेट भारत में जो पहले से मौजूद है, वो उसके द्वारा चंद्रयान 3 और आदित्य 1 मिशनों को सफलतापूर्वक लॉन्च किया जा चुका है। लेकिन इसमें एक समस्या आ रही थी, ये केवल 4 टन का ही वजन ऊपर ले जा सकता था। लेकिन जो अभी इंजन हमको मिलेगा RD 19M क्रायोजेनिक इंजन, इसको हम रॉकेट में जब हम फिट कर देंगे तो ये ही 7 टन वजन को GTO कक्षा तक पहुंचा देगा। इसका हमें फायदा ये होगा कि जैसे वो फाल्कन रॉकेट है, फाल्कन 9, उसके बराबर ही लगभग हम पहुंच जाएंगे। इससे हमारा एक फायदा ये होगा कि हम अपने संचार उपग्रह को विदेश में नहीं छुड़ाएंगे, अपने भारत में ही उनको लॉन्च कर सकेंगे और हमें वैश्विक बाजार से भी आकर्षित होगा। हमारे यहाँ पर लोग संचार उपग्रहों को लॉन्च करवाने लगेंगे। इससे भारत की GDP में गेन होगा। एक तीसरा समझौता होने जा रहा है, इसको बोलते हैं RELS समझौता, रेसिप्रोकल एक्सचेंज ऑफ लॉजिस्टिक सपोर्ट
ये एक मिलिट्री एक्सचेंज समझौता है। इसमें भारत की आर्मी और रूस की आर्मी एक दूसरे के यहाँ जा सकते हैं, एक दूसरे का पोर्ट प्रयोग कर सकते हैं, बंदरगाह प्रयोग कर सकते हैं और एक दूसरे के बेस प्रयोग कर सकते हैं। ये हमारे जहाज और रूस के जहाज भारत में और भारत के जहाज रूस में ईंधन फ्यूल यानी भरा सकते हैं और मेंटेनेंस करा सकते हैं। इन तीनों समझौतों से पाकिस्तान, चीन, यूएसए की नींद उड़ी हुई है। पाकिस्तान को इस बात की चिंता है, ब्रह्मोस का एनजी संस्करण आ गया तो ये कराची तक मार करेगा। पहले की ब्रह्मोस ने ही हमको बहुत तबाही मचाई थी। अगर ऑपरेशन सिंदूर 2 हुआ तो ये ब्रह्मोस एनजी हमारी तो जान ही निकाल देगी। चीन को चिंता इस बात की है, ब्रह्मोस सेकंड का जो बात हो रही है ये उसका अगला संस्करण है जो जिरकॉन मिसाइल का संस्करण है। ये 1000 किलोमीटर तक मार करेगी, इसकी मेक संख्या 8 गुना होगी। और यूएसओ के लिए चिंता की इसलिए बात है क्योंकि आरईएलएसओ समझौता हो रहा है, एक दूसरे का लॉजिस्टिक प्रयोग की बात हो रही है। यूएसए से हम पहले ही यूएसएलईएमओए समझौता कर चुके हैं, ये भी एक लॉजिस्टिक समझौता है। तो उसकी प्रतियोगिता में हमने रूस को ही उसी के बराबर समझौता कर लिया है। दिव्य दी डिवाइन आईएस विशेष पर इस प्रकार के करंट के मुद्दे आते रहेंगे। कल पुतिन साहब आ रहे हैं और भी इस प्रकार के मुद्दे होंगे, वो ये इसमें देते रहेंगे।